feel alive. Trust me, close your eyes, let me help. Trust me, close your eyes, let me help you feel alive. हेलो फ्रेंड्स, सर्किट इफेक्ट में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए आज का जो हमारा वीडियो इस एलईडी लाइट के ऊपर में जो मैजिक एलईडी लाइट है, नॉर्मली मैजिक एलईडी लाइट है इसमें। तो मैं इसको चेक करके देखा हूँ, लेकिन बट अब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ इसकी अनबॉक्सिंग करके। ये मैं नॉर्मली एक शॉप से ख़रीदा हूँ। आप ऑनलाइन आ जाएँ, किसी शॉप से भी आप ले सकते हैं। बहुत ही कम प्राइस है और बहुत ही अच्छा क्वालिटी दिया गया है। मैं प्राइस की बात नहीं करूँगा, अब आपके मार्केट के हिसाब से इसकी प्राइस लग सकती है। तो मैं इसकी जो इसमें क्या क्या पार्ट्स लगे हुए हैं, इस चीज़ को मैं दिखाना चाह रहा हूँ। तो आप भी देख सकते हैं कि इस लाइट में कितने कम पार्ट्स लगे हुए हैं और हमसे इतनी पैसा चार्ज लिए जाते हैं। तो एक छोटी सी लाइट है और एक माइक्रो कंट्रोलर आईसी है, जिसका नंबर भी इसमें दिया गया नहीं है। और इसमें प्रोग्रामिंग डाल के और 3 ट्रांजिस्टर से इसको कंट्रोल कर दिया लाइट को, और एक सेंसर लगा के, और 12 वोल्ट एडेप्टर दिया गया है 2 एम्पेयर का। चलिए ये लाइट एडेप्टर हमारा इसमें है, 2 एम्पेयर के साथ में है 12 वोल्ट। तो ये 12 वोल्ट से चलता हमारा ये लाइट। तो 12 वोल्ट का एडेप्टर दिया है। लगभग जिस कीमत में हम इसको ले रहे हैं उस कीमत में तो लगभग हमारा जो सामान दिया, बैटरी बहुत ही अच्छा दिया है। और ये वाटरप्रूफ बोल के दिया दुकान वाला, लेकिन उतनी वाटरप्रूफ तो होगी नहीं, लेकिन वाटरप्रूफ भी इसे लग रही है। ये 4 पॉइंट है, इसकी क्लिप बाई क्लिप लग जाएगी। और ये जो हमारा दिख रहा है यहाँ पर जॉइंटर है बीच में, अगर कटिंग करके भी आप कटिंग करके जोड़ के अपना डिजाइनिंग सजा सकते हैं। तो ये अलग अलग है, अलग अलग टाइप का है। देखिए यहाँ पर आपको लिखा हुआ 12 वोल्ट VGR, मतलब ये अपना कलर कोडिंग है। तो 12 वोल्ट में जाएगा प्लस और माइनस में सारा चीज़ जाएगा। तो जब भी ट्रांजिस्टर को जो हम स्विचिंग वर्किंग करते हैं तो वो स्विचिंग जो है माइनस पॉइंट में करता है, तो उस हिसाब से इसको प्लस दिया गया कॉमन। और इसमें एक तो ब्लैक दिख रहा था, वो एक रेजिस्टेंस का काम करता है। तो चलिए मैं इसको लगा के भी हम चेक करके दिखाता हूँ किस तरीके से ये वर्क कर रहा है। लेकिन मैं तो पहले ही बोला, नॉर्मली ये मैजिक है, सिंपल सा। तो आपको इससे भी एक तो हाई क्वालिटी आता है जिसका मैजिक बहुत ही पसंद आएगा, लेकिन ये नॉर्मली है। इसमें रिमोट कंट्रोल भी दिया गया है। तो चलिए इसको मैं चेक करके दिखाता हूँ। जिस प्राइस में इसको हमने ख़रीदा है उस प्राइस में, आप जिस प्राइस में ख़रीदेंगे उस प्राइस के हिसाब से ये लाइट ठीक है, कोई ख़ास महंगा नहीं है। अब देखिए इसमें रिमोट कंट्रोलर भी दिया गया है। हम रिमोट कंट्रोलर दिखाना चाहते हैं, कंट्रोल करके देखिए हम रिमोट निकालना भूल गए थे, तो ये देखिए इसमें रिमोट है। और देखिए रेड, ग्रीन और ये ब्लू है, और ये वाइट में तो 3-4 कलर सारा जल जा रहा। तो इस तरीके से इसकी लाइट का फंक्शन है। बहुत ही कमाल की लाइट है, डिजाइनिंग के लिए, दिवाली के लिए। और इस लाइट का एक ही खास है, एलईडी है, और ये जो है कि इसमें बिजली की कैपेसिटी कम खपत होगी। ये लाइट अगर आप लगाते हैं तो आपकी बिजली के बिल, अगर 10 दिन 15 दिन अगर अधिक भी चलाते हैं तो इसमें बिजली के बिल बहुत ही कम खपत करेगा। और जो नॉर्मली चाइना का लाइट जो है यूज करते हैं, जो लगभग 80 रुपये 40-50 रुपये के आसपास आपको मिल जाता है, वो आपके बिजली के बिल बहुत ही ज़्यादा खपत होती है। उसकी एम्पेयर क्षमता या वाटेज क्षमता बहुत ही ज़्यादा होता है, जिसके कारण उसके बिजली बिल ज़्यादा खींचती है। उसमें जो फिलामेंट बल्ब जो लगा रहता है छोटे छोटे, तो उसकी जो पावर क्षमता है, वाटेज क्षमता जो है वो बहुत ही ज़्यादा होती है। अब देखिए इसमें रिमोट से मैं कंट्रोल करके दिखा रहा हूँ। ये लाइट हमारा बहुत ही अच्छी क्वालिटी से जल रही है, बहुत ही मैजिक अच्छा है। तो मैं इस लाइट को दिवाली पे दिखा रहा हूँ, और आप सभी को भी इस दिवाली का हार्दिक बधाई। तो हैप्पी दिवाली। तो चलिए दिवाली पे मैं एक और वीडियो बना रहा हूँ
इसी लाइटिंग के ऊपर आप एक अमेजिंग लाइट बना कर मैं दिखाऊंगा, जिसको आप बना के अपने घर में सजा सकते हैं। वो भी लगभग जिस प्राइस में इस लाइट को खरीदेंगे उतने ही प्राइस में हम उस लाइट को बना कर दिखाएंगे। तो देखिए ये बहुत ही है, लेकिन उस लाइट को अगर बनाना हो तो अपने से बनाइएगा तभी फ़ायदा होगा, नहीं तो नहीं। तो ये लाइट कैसा लगा लाइक एंड कमेंट करके हमें बताएं, ताकि जो भी हम वीडियो बनाएं मोटिवेशन हमें मिलते रहे। और हमारे चैनल में न्यू है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि जो भी हम लेटेस्ट वीडियो अपलोड करें तो वो सबसे पहले आपको मिल जाए। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ इलेक्ट्रिकल रिपेयरिंग का।